कल रात को हुआ था बारिश और छत के ऊपर गिरा था एक लावारिस। मैं इसके मम्मी पापा को बहुत इंतजार किया था कि वो लोग आए और इसको लेके चले जाएं। इसके मम्मी पापा तो आए पर इसको लेके नहीं जा पाए, तो मैं इस लावारिस को बारिश बना लिया। जैसे ही मैं इसको हाथ में लिया, वो खाने के लिए मांग रहा था, लेकिन मुझे पता नहीं था ये छोटा सा चिड़िया क्या खाता है। और यूट्यूब से मुझे पता चला कि ये लोग चूजों का दाना भी खाते हैं। और उसके बाद मैं फटाफट मार्केट से चूजों का दाना ले आया और फिर मैं इस भूखे चिड़िया को खाना खिलाया और खाना खाने के बाद पानी भी पिलाया। और मैं मन ही मन में सोच रहा था, ऐसे तो बहुत से चिड़िया हवा की वजह से गिर गए होंगे, उनको कौन बचाएगा। तो गाइस, आपको अगर कभी ऐसा बेसहारा चिड़िया मिल जाए तो उसको सहारा दो। बस अभी तो मुझे इसको पाल के बड़ा करना है ताकि वो उड़ के जा सके।